हैदराबाद और उसके अतराफ़ो अकनाफ में कल रात हुई ज़बरदस्त बारिश के बाद दो अहम ज़खायर आब उस्मान सागर और हिमायत सागर के दरवाजे को एक मरतबा फिर खोलते हुए पानी को छोड़ा गया। इन दोनों ज़खायर में मुसलसल पानी के बहाव में इजाफे के पेश नज़र इनके दरवाजे को खोलते हुए पानी को छोड़ा गया। उस्मान सागर में 900 क्यूसेक पानी का बहाव दर्ज किया गया, जिस पर ओहदेदारों ने इसके 4 दरवाजे खोलकर 952 क्यूसेक पानी मूसा नदी में छोड़ा। दूसरी तरफ हिमायत सागर में भी 1200 क्यूसेक पानी का बहाव दर्ज किया गया, जिसके बाद ओहदेदारों ने इसके दरवाजे को खोलते हुए 1373 क्यूसेक पानी को मूसा नदी में छोड़ा। वाज़ह है कि कल रात 10 बजे से 12 बजे के दरमियान शहर के कई इलाकों में मूसलाधार बारिश हुई, जिसके बाद बोड़ा बंडा इलाके में गाड़ियां तक बह गईं।